दोस्तों ये आदमी चाइना का सबसे बड़ा शैतान है, क्योंकि दोस्तों ये आदमी रात के समय हर किसी के घर में चोरी करता था। लेकिन एक दिन इस आदमी को एक पुलिस वाला पकड़ लेता है, लेकिन कुछ दिन बाद ये आदमी जेल से भाग जाता है। फिर पुलिस वाले इस आदमी का फोटो पेपर में छपवा देते हैं और पेपर में लिखवाते हैं कि जो भी आदमी इस चोर को पकड़ेगा उसे हम 10 लाख रुपए दे देंगे। फिर कुछ दिन बाद जब ये न्यूज इस चोर को पता चलती है तो चोर सोचता है कि अब मुझे घरों में चोरियां करने के लिए कुछ ऐसा करना होगा जिससे लोग मुझे पहचान नहीं सके। आखिरकार ये चोर बचने के लिए क्या किया, वो जानने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों ये चोर लोगों से बचने के लिए शैतान का मेकअप कर लेता है।